नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का न्यू एक्साइटिंग वीडियो में। दोस्तों मेरा नाम है महतो और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी। तो दोस्तों फाइनली मैंने परचेज किया हुआ है नया फोन रेडमी का Y2। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि इस फोन में क्या देखने को मिलता है, क्या एक्सपीरियंस। और मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ इस बॉक्स को ओपन कर लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए आज को वीडियो स्टार्ट करते हैं और इसे ओपन करते हैं और मैं आपको बताऊंगा इसकी प्राइस बहुत ही ज्यादा लो हो चुकी है। तो चलिए इसे फटाफट ओपन करते हैं। तो दोस्तों ये है कुछ पैकेट मी डॉट से, इसको मैंने मंगाया है मी डॉट से। तो चलिए इसे फटाफट ओपन करते हैं। हमारे पास नाइफ नहीं है तो इनसे पेन से ओपन करेंगे और देखते हैं। तो अंदर कुछ इस तरीके का मिलता है बॉक्स। अब इसको रखते हैं, सेफ्टी पाउच दिया है, इसको फोड़ने रखते हैं साइड में। तो ये है कुछ बॉक्स, इसको निकालते हैं इसमें। तो ये है रेडमी का Y2 बाई Xiaomi। आपको यहाँ पर इंडिया नंबर 1 स्मार्टफोन, आपको यहाँ पर कुछ डिटेल देखने को मिल जाएगी, तो आप इसे पढ़ सकते हैं। और आपको पीछे भी काफी सारी डिटेल इसमें AI 16 मेगापिक्सल MP कैमरा है, डुबल रियर कैमरा आपको देखने को मिलता है, 5.99 इंच की फुल HD डिस्प्ले देखने को मिलती है, और रेंज क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 600 प्रोसेसर देखने को मिलता है। रोज गोल्ड वेरिएंट है, 3GB रैम 32GB स्टोरेज, और यहाँ पर आपको मिल जाएगी मेड इन इंडिया की ब्रांडिंग। तो चलिए इसे रखते हैं, सील को करते हैं ब्रेक और इसे फटाफट देखते हैं। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ कि इसको मैंने परचेज किया हुआ है 799 रुपीज को mi.com से। तो इसको हम फटाक से सील बैक करते हैं और देखते हैं। तो 10 तो दोस्तों सबसे पहले आता है रेडमी Y2। यहाँ पर काफी सारी डिटेल मेंशन की हैं। 16 मेगापिक्सल AI फेस्ट कैमरा, 12+5 मेगापिक्सल डुअल रियर कैमरा। तो चलिए निकालते हैं फोन को। तो ये है कुछ फोन रोज गोल्ड कलर में, काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। आपको इसमें ट्रिपल स्लॉट देखने को मिलते हैं, माइक्रो SD कार्ड और डबल सिम, नैनो सिम आप इसमें लगा सकते हैं। डिजाइन काफी कमाल की है। और आप यहाँ एक चीज नोटिस करेंगे कि इसका डिस्प्ले थोड़ा ऊपर उठा हुआ है सभी रेडमी वाइज। तो ये है कुछ रेडमी का Y2। और चलिए देखते हैं बॉक्स में हमको क्या क्या देखने को मिलता है। तो इसमें आई थिंक एक नॉर्मल सा केस देखने को मिलेगा और कुछ यूजर गाइड। तो देखते हैं। सो ये है एक नॉर्मल सा डेडिकेटेड केस व्हाइट कलर में। तो इसको हम निकालते हैं इस बॉक्स से। तो ये है एक नॉर्मल सा केस, कुछ इस तरह, और कुछ यूजर्स गाइड। तो इसको भी हम रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स में। तो आपको मिलता है एक मोबाइल एडोप्टर और एक डाटा केबल। तो नॉर्मल सी USB टाइप डाटा केबल है और एडोप्टर है 10 वोल्ट 2 एम्पियर का, एक 10 वाट का एडोप्टर है, 5 वोल्ट 2 एम्पियर 10 वाट का एडोप्टर है। तो और देखते हैं यहाँ पर मिल जाती है एक सिम ट्रे। तो इसको भी निकाल लेते हैं, ये बहुत ही जरूरी है। तो चलिए अब ऑन करते हैं इस फोन को, इसको प्रोटेक्शन कवर हटाते हैं। तो देखते हैं कुछ बैटरी है, तो जरूर हाँ बैटरी है। इसको हमने ऑन कर दिया। तो चलिए अब इसको हम चेक करते हैं कि इसमें डेडिकेटेड सिम स्लॉट देखते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमको देखने को मिलता है, ये ट्रिपल स्लॉट। तो इसमें आप अपनी 2 नैनो सिम और एक माइक्रो SD कार्ड लगा सकते हैं बहुत आराम से। तो दोस्तों सबसे ज्यादा एक्साइटेड बात है, इसमें आपको ऑन और दी बैक बॉक्स आपको MI Y10 देखने को मिलता है। तो चलिए हम कहते हैं इसको आगे और सेटअप कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों फोन हो चुका है ऑन और आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। तो चलिए हम इसमें ऐड करते हैं अपना फेस अनलॉक और देखते हैं आपको फिंगरप्रिंट कितना फास्ट देखने को मिलता है। तो देखिए टच अनलॉक काफी फास्ट है। अब जैसे आप काफी सारे अनबॉक्सिंग देख चुके होंगे पहले, तो इसमें हम ज्यादा डिटेल बताएंगे नहीं। और चलिए इसका कैमरा सेटअप टेस्ट करते हैं। तो ये है कुछ कैमरा, तो ये है बैक कैमरा। और वहीं बात करें फ्रंट कैमरा की, तो काफी ज्यादा क्लियर दिखाई दे रहा होगा आपको। ये फ्रंट कैमरा है हमारा, AI बेस्ड कैमरा है, पोर्ट्रेट मोड, आपको सारी चीजें देखने को मिलेंगी। और ये है हमारा रियर कैमरा। तो हम कुछ लेते हैं सिंपल एक नॉर्मल सा, आपको दिखाते हैं रियर कैमरा से। तो हमने एक क्लिक की फोटो, आप देख सकते हैं कैमरा क्वालिटी कितनी अच्छी आ रही है। सो दोस्तों आप मुझे बताइए कि आपको ये फोन कैसा लगा और
आपको ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कीजिए और यह क्या वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है या नहीं आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। सो दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।